Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest. अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल विद अनदर रेसिपी। आज मैं बना रही हूँ सेल्फ सोर्सिंग चॉकलेट पुडिंग। बहुत ही मज़े की बनती है, यम्मी होती है। बच्चों को ज़रूर बना के दीजिएगा आप। इसमें कोई हम जो है इलेक्ट्रिक मशीन यूज़ नहीं करेंगे विस्क करने के लिए। सिंपली हम जो है ये यूज़ करेंगे विस्कर, और हम जो है इसको बिल्कुल सिंपल वे से बनाएंगे। सिर्फ इसको हमने जो है मिक्स करना है और इसको हम बनाएंगे माइक्रोवेव में। कोई टाइम नहीं लगेगा, सब चीज़ों को मिक्स करना है। और आपने सोर्सिंग चॉकलेट पुडिंग बनाने के लिए चॉकलेट लिया मैंने, ये डार्क चॉकलेट है। चॉकलेट चिप्स ली है मैंने ताकि ये आसानी से मेल्ट हो जाए। 1 टेबलस्पून है। यहाँ पे 1/4 टीस्पून लिए मैंने कॉफ़ी। चॉकलेट और कॉफ़ी दोनों जो है कॉफ़ी जो है का चॉकलेट का टेस्ट बढ़ा देती है। यहाँ पे 2 टेबलस्पून लिए है यहाँ पे मैंने बटर, जिसको मैंने ऑलरेडी मेल्ट कर लिया है, ये अभी गर्म ही है। यहाँ पे 1.5 टेबलस्पून लिया है मैंने कोको पाउडर। वनीला एसेंस लिया है 1/2 टीस्पून। 1 टेबलस्पून लिया है मिल्क, ये मिल्क भी गर्म है। यहाँ पे 1/2 टीस्पून लिया है मैंने बेकिंग पाउडर। एक अदद लिया है अंडा। और यहाँ पे लिया है मैदा, मैंने 3 टेबलस्पून लिया है मैदा यहाँ पे, और 3 टेबलस्पून लिए शुगर। यहाँ पे 2 टेबलस्पून यहाँ पे वाइट शुगर है और 1 टेबलस्पून जो है लाइट ब्राउन शुगर है। अगर आपके पास लाइट ब्राउन शुगर नहीं है तो आप जो है सिंपल क्वांटिटी यूज़ कर सकते हैं। 3 टेबलस्पून वाइट शुगर यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब जो है मैदा है, मैदे में मैं चीनी और ब्राउन शुगर डाल दूँगी। बेकिंग पाउडर डाल देंगे, कोको पाउडर डाल देंगे, कॉफ़ी डाल देंगे। अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से एक विस्कर की मदद से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे इनको ताकि ये एक जान हो जाए। इसको एक साइड पे कर देंगे। यहाँ पे एक मैं बाउल लूँगी, इसमें ये अंडा डाल दूँगी। वनीला एसेंस, और इसमें दूध डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बैठ लिया, 2 से 4 सेकंड लगे हैं इसको। आप देख सकते हैं झाग आ गई है इसके ऊपर। अब ये जो है बटर, इसको अच्छी तरह से हम जो है इसी में मिक्स कर लेंगे ताकि चॉकलेट भी इसी में मेल्ट हो जाए। फिर जो है अंडा जो है अच्छी तरह से फेंट लिया, और यहाँ पे जो बटर और चॉकलेट इसको अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया। अब मैं इसके अंदर ही डाल दूँगी इसको, तो इसको अच्छी तरह से फेंट लेंगे। जैसे ही आप इसको फेंटेंगे ये गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। अभी जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स है ये थोड़े थोड़े करके डालेंगे, इसको हिलाते जाएंगे। सॉस पुडिंग है तो इसमें जो है सॉस हम पहले बना लेंगे। यहाँ पे 4 टेबलस्पून पानी लिया है, गर्म है ये पानी। 1 टेबलस्पून मैंने यहाँ पे कोको पाउडर लिया है। 1 टेबलस्पून लिए है ब्राउन शुगर। तो पानी में हम ब्राउन शुगर डाल देंगे। अगर आपके पास ब्राउन शुगर नहीं है तो आप वाइट शुगर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे 1 टेबलस्पून इसमें कोको पाउडर डाल देंगे। पानी जो है वो गर्म होना चाहिए, नहीं तो ये अच्छी सी सॉस नहीं बनेगी। बिल्कुल पकता हुआ पानी लिया है यहाँ पे मैंने, ताकि चीज़ें अच्छी तरह से इसमें हल हो जाए। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तैयार है, यहाँ पे सॉस भी तैयार है जो हमने बनाई थी। यहाँ पे बटर लिया है और यहाँ पे मैंने रैमकिन्स लिए हैं, जिनको पहले मैं बटर लगा दूँगी। मैंने इनको बटर से ग्रीस कर लिया है। अब ये जो बैटर है, आपका बैटर जो है इतना ही थिक होना चाहिए। बैटर लेंगे, तकरीबन जो है इसका 3/4 कप जो है इसमें डाल देंगे। 3/4 होना चाहिए आपका कप। इसको ज़्यादा फिल नहीं करेंगे क्योंकि इसमें हमने जो है सॉस भी डालनी है। बस इतना ही डालेंगे। तकरीबन इसमें 3 टेबलस्पून ईच में डले हैं। अब जो ये सॉस हमने बनाई थी इसको एक दफ़ा से फिर हिला लेंगे ताकि नीचे से जो है गाढ़ी ना रह जाए। अब इसमें हम जो है इसके ऊपर से
ये सॉस डाल देंगे। तकरीबन 4 स्मॉल स्पून जो है टीस्पून मैंने इसके अंदर डाले हैं। अब मैं जो है इसको माइक्रोवेव कर लूँगी। यहाँ पे ये तैयार है। इसको आधा मिनट लगा है माइक्रोवेव में। आप देख सकते हैं थोड़ा सा लिटिल बिट ये साइड से मैसी हो गया, बट दैट्स फाइन। आप इसको जो है क्लीन कर सकते हैं। आप इसको इसमें से प्लेट में भी निकाल सकते हैं, पर मैं इसको इसी में रहने दूँगी। तो मैं इसकी जो है साइड क्लीन कर दूँगी। लीजिए तैयार है। मैंने जो इसकी साइड जो है क्लीन कर ली है। अब मैं इसके ऊपर जो है थोड़ा सा पाउडर शुगर जो है स्प्रिंकल कर दूँगी। सिर्फ इसके लुक के लिए सिर्फ थोड़ी थोड़ी सी जो है स्प्रिंकल करेंगे। यहाँ पे एक जो है मैं आपको खा के भी दिखा दूँगी। ये देखिए सॉस जो है सारी जो है इसके नीचे है, सॉफ्ट है। देखिए इसकी साइड पे जो है सारी सॉस है, सॉस जो है वो नीचे चली जाती है। आप इसको जो है प्लेट में सर्व कर सकते हैं। मैं इसको प्लेट में सर्व नहीं कर रही हूँ, मैं इसको इसी में सर्व कर रही हूँ। आप भी इसको ऐसे सर्व कर सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अल्लाह हाफिज़।